दोस्तों, ये जो आप सिरप देख रहे हो ये बिल्कुल बच्चे लोग के लिए ही है, ठीक है। और जिस बच्चे को ज़्यादा सर्दी खांसी हो गई है, मतलब ज़्यादा उसके सीने में जकड़न हो गई है। और हाँ दोस्तों, एक पहले बात मैं बता देती हूँ, क्योंकि ये जो सिरप आप देख रहे हो, ये सिरप जो है ये सिर्फ मतलब उन बच्चे लोग के लिए ही है जिसके सीने में ज़्यादा जकड़न हो गई है, मतलब ज़्यादा कफ बन गई है। ये सिरप बिल्कुल उनके लिए ही है दोस्तों। और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये सिरप को आपको कैसे देना है, मतलब कितना ml देना है और कितना पिलाना है आपको और कितने दिन पिलाना है, ठीक है। तो ये सिरप को दोस्तों आपको सिर्फ मात्र 3 दिन पिलाना है। और इसको दोस्तों अब आपको पिलाना कैसे हो मैं आपको वो बता देती हूँ। आपको ये ढक्कन दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये ढक्कन से आपको मात्र ये देखिए, ये जो रेड कलर का दिख रहा है, अगर आपका बच्चा 1 साल से छोटा का है, मतलब 1 साल से लेके 5 साल तक के बीच का है, तो आपको देना है 2.5 ml सिर्फ, ठीक है। अगर आपका बच्चा मतलब ज़्यादा बड़ा है, यानी 5 साल से लेकर 10 साल तक है, तो आपको इसको देना है सिर्फ 5 ml, यानी ये जो दिख रहा है आपको येलो कलर का जो मार्क दिख रहा है, इतना आपको देना है, ठीक है। और मात्र 3 दिन देना है दोस्तों, और 3 टाइम देना है, यानी सुबह शाम यानी दोपहर, मतलब तीनों टाइम देना है आपके बच्चे को। और लगातार पिलाना है, जैसे मैंने आपको बताया है। अगर आपका बच्चा 1 साल से छोटा है तो इतना देना है, मतलब 1 साल से लेकर 5 तक है तो अगर मतलब 2.5 ml देना है। अगर आपका बच्चा 5 से लेकर 10 साल तक है तो आपको 5 ml देना है, ठीक है। मैंने 2 बार बताया है दोस्तों, ठीक है। और ये जो सिरप आप देख रहे हो, ये मतलब सिर्फ है जो सर्दी खांसी के लिए है, जिसके बच्चे लोग को सीने में ज़्यादा जकड़न हो गई है और ज़्यादा मतलब ज़्यादा उनके सीने में कफ हो गई है दोस्तों ये सिरप उनके लिए ही है जिनके सीने में ज़्यादा जकड़न हो गई है, जो बच्चे मतलब सांस नहीं ले पाते, बहुत ज़्यादा कफ हो गई है उनको। और ज़्यादा महंगा भी नहीं है दोस्तों, ये देख सकते हो आप, 43 रुपीज़ का ही है, ठीक है। अब इसका नाम भी देख सकते हो, ठीक है। और ये आप मतलब दवाई पिलाया हुआ है दोस्तों, क्योंकि मैंने ये दवा खुद मेरे बच्चे के ऊपर यूज किया है, तो इसलिए मैंने आप लोग को ये मैंने सोचा बता देती हूँ। क्योंकि बहुत सारे लोग हैं कि मेडिकल से दवा लाला बच्चे लोग को पिलाते हैं, तो आप मेडिकल से इसे ले सकते हो और आप अपने बच्चे को दे सकते हो, ऐसे काफ़ी आराम मिलेगा। और ख़ास करके अगर आपको बच्चे को सूखी खांसी है तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपका उसका भी दवाई आपको बता दूँगी, ठीक है। अगर आपके बच्चे को ज़्यादा ही खांसी सर्दी है और उसको मतलब सूखी खांसी है, तो मैं उसके लिए भी मेरे पास दवाई है, मैं उसका भी दवाई आपको बता दूंगी कि सूखी खांसी में कौन सा कफ सिरप आपको बच्चे को देना है, ठीक है। और घरेलू अगर आपको नुस्खा जानना चाहते हो तो वो भी मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। मुझे कमेंट कीजिए। और आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हो, हर रोज़ नए नए मैं हर रोज़ नई बीमारी का उपाय लेके आती रहती हूँ, तो आप ऐसी वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और साइड में ही बेल आइकन घंटी है, उसे भी प्रेस कर ले, ताकि अगर मैं कोई भी वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करूँगी तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल जाएगी और मेरा वीडियो सबसे पहले आप लोग देख पाएंगे। और ये सिरप आप पिला के देखिए, अगर आपको फ़ायदा होता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये सिरप से आपको जो आपके बच्चा है उसको ज़रूर फ़ायदा हुआ। और हाँ दोस्तों, ये बच्चे के लिए ही है, तो आप बड़े ट्राई ना करें इसको, ये सिर्फ बच्चे लोग के लिए ही है। अगर बड़े लोग के लिए आप कब सिरप जानना चाहते हो तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको ज़रूर बताऊँगी और उस टॉपिक पे भी आपको वीडियो बना दूँगी और समझाऊँगी और कोशिश करूँगी कि आपका जो भी प्रॉब्लम है वो सारी दूर कर दूँ मैं। दोस्तों अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट करें और मुझे बताएं, उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं ज़रूर बताऊँगी और उसका हल भी निकालूँगी मैं। तो आप जो ये सिरप देख रहे हैं ये बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों और बहुत इफेक्टिव है, तो आप अपने बच्चे के ऊपर ज़रूर ट्राई कीजिए। और आपको फ़ायदा होता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये सिरप से आपको फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। अगर आपके बच्चे को सूखी खांसी है तो उसके लिए भी मुझे कमेंट कर सकते हो, उसके लिए भी मैं वीडियो बना दूंगी, आपके जो भी प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन ज़रूर बताऊंगी मैं। और उसके लिए अगर मेरा वीडियो देखना चाहते हो हर रोज़ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और लाइक कर दे, साइड में बेल आइकन उसे भी प्रेस कर ले, ताकि अगर मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँगी यूट्यूब पे तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल जाएगी, सबसे पहले मेरा वीडियो आप देख पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।